नमस्कार। YouTube चैनल स्वस्थ जीवन स्वस्थ विचार पर एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मित्रों, कफ कोल्ड की एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम है। छोटे बच्चों से लेकर के बड़े बुजुर्गों तक ये कफ कोल्ड, जिसको हम श्वास कास या प्रतिश्याई भी कहते हैं, ये एक आम समस्या है सभी लोगों की। तो जब भी हमको सर्दी जुकाम हो जाता है, ये कफ कोल्ड की प्रॉब्लम हो जाती है, तो हमको किन फूड आइटम्स का सेवन जरूर करना चाहिए, क्या चीजें हमारे लिए पथ्य की श्रेणी में आती है, किन किन चीजों को हमें खाना चाहिए, इस बात की भी हम सबको जानकारी जरूर होनी चाहिए। तो इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे फूड आइटम्स के बारे में बताऊंगा जो कफ कोल्ड होने पर हमें जरूर खाना चाहिए। उनके खाने में कोई परहेज नहीं है, हम सभी उनका सेवन कर सकते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। मित्रों, जब भी कफ कोल्ड की शिकायत हो और जहां तक अनाज खाने की बात आती है, तो हमको सीमित मात्रा में जौ और गेहूं का सेवन करना चाहिए। ज्यादा मात्रा में गेहूं का और जौ का सेवन करने पर अत्यधिक कफ हो सकता है। तो ऐसे मामलों में हमको ये ध्यान रखना चाहिए कि जौ और गेहूं, इनका हम सेवन तो कर सकते हैं, लेकिन सीमित मात्रा में करें। फिर दाल की बात आती है कि कौन कौन सी दाल खानी चाहिए। तो उसमें सबसे अच्छी मानी जाती है मूंग की दाल, और उसके बाद है कुल्थी की दाल। ये दोनों ही दाल आप जरूर सेवन करें कफ कोल्ड में, लेकिन मात्रा का थोड़ा ध्यान रखें, थोड़ी सीमित मात्रा में, लेकिन इनको खाया जा सकता है। फिर बैंगन का प्रयोग भी आराम से कर सकते हैं, क्योंकि बैंगन की प्रकृति जो है वो गर्म प्रकृति की मानी गई है, और कफ कोल्ड में इसका सेवन बिल्कुल किया जा सकता है। मसालों में अगर देखा जाए तो आप कई सारे मसाले हैं जिनका सेवन कर सकते हैं। खासतौर से लौंग का सेवन कर सकते हैं, और इलायची का सेवन कर सकते हैं, तेजपत्र का सेवन कर सकते हैं, दालचीनी का सेवन कर सकते हैं, जावित्री भी ले सकते हैं, काली मिर्च, सौंठ, अदरक, इस तरह से आप इनका सेवन कर सकते हैं। त्रिकटु का सेवन भी कर सकते हैं। तो ये जो मसाले हैं, इनका आप कफ कोल्ड में जरूर उपयोग करें, इसमें कोई आपको परेशानी वाली बात नहीं होगी। ड्राई फ्रूट्स में देखा जाए तो आप जो खजूर आते हैं उनका आप सेवन करें। मुनक्का आप ले सकते हैं, उसका भी सेवन कर सकते हैं। फिर मुलठी चूसना इसके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आप बाजार से मुलठी लेकर के आइए, मिल जाएगी आपको, छोटी छोटी टुकड़े करके आप मिश्री के साथ उसका चूसना शुरू कर सकते हैं। और हो सकता है उसमें आप 2 से 3 काली मिर्च भी ऐड कर लें, तो ये भी आपको बहुत फायदा करेगा। फिर भुने हुए चने खाना इसमें बहुत फायदेमंद है, या फिर जो चने की जो आटा करके उसको बारीक आटे के फॉर्मेट में बना करके आप उसकी जो है उसकी चपाती भी खा सकते हैं। तो भुने हुए चने खाना आपके लिए फायदेमंद है। फिर कफ कोल्ड में वैसे दूध के लिए मना किया जाता है, आप ठंडा दूध ना पिएं, परंतु हल्के गुनगुने दूध में अगर आप हल्दी का सेवन करते हैं तो कफ कोल्ड में ये भी आपको बहुत फायदा करेगा। फिर दिनचर्या के बारे में बात करें तो आप गर्म पानी का सेवन करें। गुनगुना पानी आप डेली सुबह से लेकर शाम तक आप गुनगुना पानी ही पिएं, और जहां तक हो सके आप गर्म पानी से ही स्नान करें, हल्का गुनगुना पानी से स्नान करें, क्योंकि पहले से ही कफ कोल्ड हो रहा है, तो आप बहुत ज्यादा ठंडे पानी से नहीं नहाएं तो बेहतर होगा। फिर दूध में इसमें जो है बकरी का दूध पीना बहुत फायदेमंद होता है, क्योंकि बकरी का दूध बहुत ही हल्का होता है, पचने में बहुत आसान होता है। छोटे बच्चों से लेकर बड़े बुजुर्गों तक बकरी के दूध का सेवन किया जा सकता है। तो मित्रों, ये कुछ पथ्य थे जिनको मैंने आपको बताया कि आप जब भी आपको कफ कोल्ड हो, आप इन चीजों का सेवन जरूर करें, और सावधानी पूर्वक सीमित मात्रा में करें, क्योंकि कफ कोल्ड में अगर आप इनकी मात्रा सीमित रखेंगे तो बेहतर होगा। तो ये कुछ 10 फूड आइटम कह लीजिए इनको, या 10 सावधानियां ऐसी कह लीजिए जो मैंने आपको बताई। आप इनका सेवन करें और अपने अनुभव मुझे कमेंट्स करके बताएं। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, चैनल को लाइक करें, और बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करें, ताकि ऐसे ही अच्छे और सही और सटीक जानकारी वाले वीडियो जब भी मैं आप तक पहुंचाऊं आपको सूचना मिल जाए, नोटिफिकेशन मिल जाए।
वीडियो को जरूर शेयर करें, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है। ये जानकारी मैंने आपको बताई, आप भी अपने फ्रेंड्स को, अपने रिश्तेदारों को जरूर बताएं। आज के लिए फिलहाल इतना ही। नमस्कार।